হ্যালো फ्रेंड, वेलकम टू माय चैनल मेडिप्योर। बंधुरा आज हम बात कर लेते हैं ग्लिंटस में कफ सिरप में बारे में। ये क्या दवा है, उसका किसके लिए यूज़ किया जाता है। उसका कंपोजिशन है डेक्सोमेथ्रोफिन हाइड्रोब्रोमाइड, फेनेलिफ्रिन हाइड्रोक्लोराइड एंड क्लोरोफ्रोमाइन मेथिल सिरप। यह दवा उसका कुछ ड्राई क्रॉप है, ड्राई क्रॉप के लिए क्या यूज़ किया जाता है। उसका मेडिसिन भी कुछ एलर्जी है, कुछ खुजली है, इसके लिए यूज़ किया जाता है। उसका भी डोज क्या है, उसका डोज है दिन में 3 बार लिया जाता है।